रात के 12:07 हुए थे। आरव अपने कमरे में अकेला मोबाइल चला रहा था। अचानक उसके फोन पर एक मैसेज आया, लाइट बंद कर दो। वो चौंका, घर में सब सो रहे थे। उसने इधर उधर देखा, फिर मैसेज आया, मैं तुम्हारे पीछे खड़ी हूँ। आरव ने डरते हुए पीछे मुड़कर देखा, कुछ नहीं। सुकून की सांस ली और हंसते हुए लाइट बंद कर दी। तभी फोन फिर वाइब्रेट हुआ। आप मुझे दिख रहे हो। अगली सुबह कमरे की लाइट अब तक बंद थी और आरव का फोन जमीन पर पड़ा था। स्क्रीन पर आखिरी मैसेज चमक रहा था, धन्यवाद, अब तुम्हारी जगह मेरी है।